नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मीज में। मैं रौनक चौधरी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्टर ओडिन के फीट एंड डॉपलर के बारे में। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये है हमारे पास में डॉक्टर ओडिन का फीट एंड डॉपलर। तो ये हम किस लिए यूज़ करते हैं, तो ये जो पेट के अंदर बच्चा होता है, मतलब माँ के पेट के अंदर जो बच्चा होता है उसकी हार्ट बीट बताता है। तो पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा दिखता है। तो एक ऐसी मशीन आती है, इसके साथ में ये चीज़ आती है, तो ये यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है। जिसके बाद हम इसको चालू करते हैं। मैं लास्ट में आपको इसको यूज़ करके भी दिखाऊंगा। तो अब हम पहले तो इसके बारे में जानते हैं कि इससे हमें क्या पता चलता है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि बच्चा जो माँ के पेट के अंदर है उसकी हार्ट बीट कितनी है। तो जब भी आप जिस महिला को प्रेगनेंसी है वो जब भी डॉक्टर के पास में रूटीन चेकअप के लिए जाती है तो डॉक्टर चेक करता ही करता है। तो इस मशीन का इस्तेमाल कब कब होता है, तो इस मशीन का इस्तेमाल डिलीवरी के टाइम पे भी होता है, जो लेबर होता है उस समय भी होता है। तो इससे होता क्या है कि डॉक्टर क्लियरली आपके बच्चे की हार्ट बीट को सुन सकता है। तो ये वाला टेस्ट जब भी होता है तो जो हार्ट बीट कितनी है हम ये नॉर्मली मशीन के अंदर देख सकते हैं कि इस बच्चे की हार्ट बीट इतनी है। तो इसमें नॉर्मली क्या होता है कि साउंड का रिफ्लेक्शन होता है और हमें इसके बाहर रिजल्ट मिल जाता है। तो ऐसा कोई एविडेंस नहीं है कि ये आपके बच्चे के लिए सेफ़ नहीं है, ऐसा कुछ समस्या नहीं है। पर इसके बाद में भी जो FDA है वो ऐसा कोई आपको बोलता नहीं है कि आप इस चीज़ को खरीदें। मतलब हमारे पास में ऐसा भी कोई एविडेंस नहीं है कि एकदम सेफ़ है। तो इसके अंदर क्या होता है कि ये यूज़ करता है साउंड वेव्स को, जो कि हमें बच्चे की हार्ट बीट बताते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि इसकी पोजीशन क्या होगी, कि हमको पेट की कौन सी पोजीशन पर रखना है, कि मेन तो इसकी पोजीशन है। तो जितने जितने हफ्ते होंगे उसके हिसाब से इसकी पोजीशन भी चेंज होगी। तो मैं यहाँ पे फ़ोटो डाल दूंगा तो आप उसके अंदर आसानी से देख सकते हैं कि आपको इस समय पे क्या पोजीशन पे रखना है। तो अगर 16 से 24 वीक है तो उसकी पोजीशन अलग होगी, 24 से 32 वीक है तो उसमें पोजीशन अलग होगी, और 32 से 40 वीक है तो उसके अंदर भी पोजीशन अलग अलग होगी। और अगर नॉर्मल अगर हम हार्ट बीट की बात करें तो वो 120 से 160 रहती है। तो 30 हफ्ते तक हमें 162 पर मिनट मिलती है। फिर 21 से 30 हफ्ते तक हमको 147 पर मिनट मिलती है, और 31 से 40 हफ्ते तक हमको मिलती है 139 पर मिनट। अब ये थोड़ा बहुत हर बच्चे में वेरी हो सकता है। और अगर टाइमिंग की बात करें कि हमें किस टाइम पे चेक करना है, तो जब प्रेग्नेंट वुमेन उठे तो उसके 30 मिनट तक, इसके बाद में वो खाना खा ले जिसके 40 से 60 मिनट बाद में, इसके बाद में जब वो रात को सोने जा रही है उससे 30 मिनट पहले। तो ये बहुत ही अच्छी टाइमिंग है जब आप इसको यूज़ करते हैं। और अगर इसकी हम MRP की बात करें तो आप इसके अंदर देख सकते हैं इसकी MRP इसके ऊपर काफ़ी लिखी हुई है। मतलब इसकी MRP है 6,999। पर आप नॉर्मली ऑनलाइन भी खरीदेंगे तो आपको ये करीब 2,500 से 3,000 रुपये में मिल जाएगा। और अगर आप किसी से मंगवाते भी तो आपको मैक्सिमम इसके लिए 3,000 से ज़्यादा नहीं देना है। तो ये मशीन है, ये नॉर्मली निकल जाता है। फिर हमें क्या करना है कि एक चार्जर टाइप होता है, तो आपको इसको कनेक्ट करना है। या आप पूरा कनेक्ट कर देंगे, जिसके बाद में आप इसको दबा के रखेंगे तो ये मशीन चालू हो जाती है। इसके बाद में क्या होता है कि एक अल्ट्रासाउंड जेल आता है जिसको आपको यहाँ पे लगाना है। जिसके बाद में जैसे ये देखिए, आप इसको पेट के ऊपर रखेंगे तो आपको एक साउंड देखने को मिलेगा। तो उसके अंदर आपको एक परफेक्ट साउंड देखने को मिलेगा जो कि बच्चे की हार्ट बीट का है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई भी समस्या नहीं है। और आप यूज़ करने के बाद में इसको नॉर्मली बंद कर सकते हैं, तो ये बंद हो जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, आप अपने बच्चे की हार्ट बीट को सुन सकते हैं। डॉक्टर भी यही चीज़ यूज़ करते हैं, क्योंकि अगर आप दूसरे टेस्ट बार बार कराएंगे तो काफ़ी महंगे भी रहते हैं और इसका रिजल्ट भी काफ़ी एक्यूरेट है। तो आपको कोई समस्या नहीं। तो ये था हमारा डॉक्टर ओडिन का फीट एंड डॉपलर। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।